हेलो दोस्तों, वैदिक होम रेमेडीज़ में आपका स्वागत है। आज मैं आपको नींद में आते हैं खर्राटे तो हो जाएं सावधान। स्लीप एपनिया बहुत आम लेकिन खर्राटों का गंभीर विकार है। नोक्टूरिया का मूल कारण होता है रात को बार बार पेशाब का आना। ऐसे लोग अपनी समस्या स्त्री रोग विशेषज्ञ या फिर मूत्र रोग विशेषज्ञ को तो बताते हैं, लेकिन निद्रा रोग से जुड़े डॉक्टरों से सलाह नहीं लेते। यह जानकारी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के महासचिव डॉक्टर के अग्रवाल ने दी। उन्होंने कहा कि अल्बामा यूनिवर्सिटी के अध्ययन के परिणाम बताते हैं कि यह खोज ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए खास तौर पर अहम है, जिन्हें रात को बार बार उठकर पेशाब जाते वक्त गिरकर चोट लगने का खतरा रहता है। नोक्टूरिया महिलाओं में बढ़ती उम्र का विकार और पुरुषों में प्रोस्टेट की समस्या से जुड़ा होता है। स्लीप एपनिया में गले के पीछे के नाजुक तंतु सोते समय अस्थायी रूप से काम करना बंद कर देते हैं, जिसमें कुछ पलों के लिए मरीज को सांस नहीं आती, ऑक्सीजन कम हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है। दिल की धड़कन की दर गिर जाती है और फेफड़ों के अंदर रक्त शिराएं सिकुड़ जाती है। दिल की रफ्तार बेहद ही तेज हो जाती है और तरल के ज़्यादा भर जाने का गलत संकेत महसूस होता है। शरीर सोडियम और पानी से मुक्त होने की कोशिश करता है, जिससे नोक्टूरिया होता है। स्लीप एपनिया के दौरान सांस 10 या कुछ ज़्यादा सेकंड के लिए बंद रहती है। प्रति घंटे में ऐसा 5 या उससे ज़्यादा बार होता है। एक घंटे में यह 100 बार से भी ज़्यादा बार हो जाता है। इसके लक्षणों में खर्राटे, नींद में बेचैनी के साथ बार बार नींद का खुल जाना, दिन में ज़्यादा सोना और सुबह सिर दर्द होना शामिल है। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें और मेरी आने वाली नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।